सौंठ, काली मिर्च और पिप्पली तीनों 10 से 10 ग्राम और साथ में 30 ग्राम धागे वाली मिश्री। इन चारों को अच्छे से पीसकर मिलाकर एकदम बारीक पाउडर तैयार कर लें। दिन में 2-3 बार आधा छोटा चम्मच पाउडर अपनी हथेली पर रखें और उसमें थोड़ा सा गाय का शुद्ध देशी घी मिलाकर चाट लें और ऊपर से आधा कप गर्म पानी धीरे धीरे पिए। जिन लोगों को बार बार नज़ला, खांसी, जुकाम या सर्दी की परेशानी रहती है, वे इसे कुछ दिन लगातार लेकर देखें। यह शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को स्वाभाविक रूप से संतुलित रखने में सहायक माना जाता है।